हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल निखिल पीटी टिप्स एंड ट्रिक्स। आज का जो सेशन है मेरा मेरे स्टूडेंट के साथ है और आज हम डिस्कस करने वाले हैं पीटी स्पीकिंग और मैं स्टार्ट करने वाला हूं रीड अलाउड से। और इस वीडियो के ज़रिए आपको ये भी पता चलेगा कि हम अपने स्टूडेंट को कैसे ट्रेन करते हैं जिससे हमारे स्टूडेंट्स के अंदर कॉन्फिडेंस लेवल जो है वो बूस्टअप हो जाता है और वो अच्छा स्कोर हासिल कर लेते हैं जल्दी से जल्दी। जितनी देर तक आपको अपनी प्रॉब्लम के बारे में पता नहीं चलेगा उतनी देर तक स्कोर नहीं आने वाला है। थर्ड पार्टी वेबसाइट्स के ऊपर आपने कई बार देखा होगा कि आपका स्कोर कई बार अच्छा आ जाता है और कई बार नहीं। जब अच्छा आ जाता है तो हम ये समझने लग जाते हैं कि हमारा जो लेवल है वो एग्ज़ाम देने के लिए बन चुका हुआ है, पर एक्चुअली में कई बार नहीं बना होता। और अगर अच्छा नहीं आता है स्कोर तो हम ये सोचने लग जाते हैं कि यार लेवल कब बनेगा। मतलब थर्ड पार्टी वेबसाइट कोई भी हो वो 100% आपको एक्यूरेट रिजल्ट नहीं दे सकती, वो जस्ट आपको बताएगी कि आपका लेवल लगभग कैसा है। तो आज लाइव टेस्ट के अंदर मैं स्टूडेंट को चेक करने वाला हूँ। तो लेट्स स्टार्ट अवर टुडे सेशन, पूरी वीडियो एंड तक देखना। हाँ जी हरमन रेडी हूँ। सो असी स्टार्ट करने वाले हैं रीड अलाउड तो राइट। सो ध्यान ना तुसी करना है जेड़े तुहानू रूल्स दसे गए हैं उन्नू तुसी वधिया तरीके नाल करियो। 35 सैकेंड्स ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈ। ਪਹਿਲਾ ਕੁਐਸਚਨ ਨੂੰ ਦੇਖੋ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੋਲਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ। ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਆਪਣੇ ਰੀਡਿੰਗ ਦੇ ਵੀ ਸਕੋਰਸ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਓਕੇ ਸਰ, ਦਿਨੇਸ਼ ਸੇ ਸਰ either why you can handle the truthiness and research say probably not. We are terrible at detecting lies. Even technology doesn't improve our changes at 2019 study in the journal and of forensic sciences. Sorry sir. देखो पहली गलत है either why तुसी पहला word ही गलत बोला। आइदर वाई थोड़ा अदर वे ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ 35 ਸੈਕਿੰਡਸ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਯੂਟੀਲਾਈਜ਼ ਕਰੋ ਨਾ। ਬਹੁਤ ਈਜ਼ੀ ਕੁਐਸਚਨ ਸੀਗਾ ਤੇ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਨਾਲ ਬੋਲੋ। ਤੁਸੀਂ ਵਿੱਚ ਰੁਕਦੇ ਕਿਉਂ ਪਏ ਹੋ? ਰੁਕੂਗੇ ਤਾਂ ਨੰਬਰ ਜਾਣਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ? ਇਹੀ ਗਲਤੀਆਂ ਬੱਚੇ ਕਰਦੇ ਪਏ ਆ ਤੇ ਬਾਅਦ 'ਚੋਂ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਮੈਂ ਸਹੀ ਕਰਕੇ ਆਈ ਹਾਂ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ 35 ਸੈਕਿੰਡਸ ਇੱਕ ਮੇਰਾ ਕੁਐਸਚਨ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ, ਜਿੱਦਾਂ ਉੱਥੇ ਤੇ ਵੀ ਆਰ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ, ਵੀ ਦੇ ਨਾਲ ਆਰ, ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਬੋਲਾਂਗੇ? ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ। ਹਾਂਜੀ ਹੁਣ ਦੱਸੋ ਕਿਹੜੇ ਵਾਲਾ? ਹਾਂ ਵੀ ਆਰ ਸਰ ਸੇ ਪ੍ਰੋਬਬਲੀ ਵੀ ਆਰ ਵੀ ਆਰ ਵੀ ਆਰ ਵੀ ਆਰ ਨਾ ਬੋਲੋ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਆਰ ਵੀ ਆਰ ਵੀ ਆਰ ਟੈਰੇਬਲ। ਦੇਖੋ ਛੋਟੀ ਮੋਟੀ ਮਿਸਟੇਕਸ ਅਗਰ ਹੋ ਵੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਨਾਟ ਅ ਬਿਗ ਡੀਲ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਫੋਰੈਂਸਿਕ ਸਾਇੰਸਿਸ ਤੁਸੀਂ ਐਸੇ ਪੌਜ਼ ਹੀ ਲੈ ਲਿਆ ਸਾਇੰਸਿਸ, ਯੈਸ ਹੈ ਨਾ, ਪੌਜ਼ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ, ਪੌਜ਼ ਲੈ ਲਿਆ। ਈਦਰ ਵੇ ਕੈਨ ਯੂ ਹੈਂਡਲ ਦੀ ਤੁਠੀਨੈਸ? ਰਿਸਰਚ ਸੇ ਪ੍ਰੋਬਬਲੀ ਨਾਟ। ਵੀ ਆਰ ਟੈਰੇਬਲ ਐਟ ਡਿਟੈਕਟਿੰਗ ਲਾਈਸ, ਈਵਨ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਡਜ਼ਨਟ ਇੰਪਰੂਵ ਅਵਰ ਚਾਂਸਿਸ। 2009 ਸਟੱਡੀ ਇਨ ਦਾ ਜਰਨਲ ਆਫ ਫੋਰੈਂਸਿਕ ਸਾਇੰਸਿਸ ਐਗਜ਼ਾਮਿਨ ਅ ਟੈਕਨੀਕ ਕਾਲਡ ਵੋਇਸ ਸਟ੍ਰੈਸ ਐਨਾਲਿਸਿਸ ਐਂਡ ਫਾਊਂਡ ਦੈਟ ਇਟ ਵਰਕਡ ਅਬਾਊਟ ਐਜ਼ ਵੈਲ ਐਜ਼ ਯੂ ਗੈਸਡ ਇਟ ਗੈਸਿੰਗ। ਸਿੰਪਲ ਗੈਸਡ ਇਟ ਗੈਸਿੰਗ, ਯੂ ਗੈਸਡ ਇਟ ਗੈਸਿੰਗ। ਮੇਰਾ ਕੱਲਾ ਕੱਲਾ ਵਰਡ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਈ ਦੇ ਰਿਹਾ, ਕਲੀਅਰ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ। ਸੋ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਖਾਸ ਧਿਆਨ ਰੱਖੋ, ਓਕੇ? ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਲੈਕ ਆਫ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਹੈ, ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਇਹਨੂੰ ਦੇਖੋ ਤੇ ਬੋਲੋ। ਸੋ ਦੀ ਪਰਪਸਸ ਆਫ ਆਰਗੂਮੈਂਟ ਕਲਚਰ ਇਸ ਟੂ ਅਟੇਨ ਇੰਟਰ ਮਟੀਰੀਅਲ ਔਨ ਮਟੀਰੀਅਲ। ਸੋ ਆਪਨੇ ਦੇਖਾ ਸਟੂਡੈਂਟ 35 ਸੈਕਿੰਡਸ ਦੀਏ ਵੀ ਹੈ ਫਿਰ ਵੀ ਸਹੀ ਤਰੀਕੇ ਕੇ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਪਾਇਆ, ਇਹ ਗਲਤੀਆਂ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਵਨ ਔਨ ਵਨ ਸੈਸ਼ਨ ਮੈਂ ਬੈਨੀਫਿਟ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਆਪਕੋ ਲਾਈਵ ਕਲਾਸ ਕੇ ਅੰਦਰ ਪਤਾ ਚਲੇਗਾ। इंडिया से ऑस्ट्रेलिया पहुंचना है तो पीटी पास करना पड़ेगा।
For the purposes of argument, culture is divided into material and non-material, and the speaker's aim is to show how they both affect each other. Material developments is in tools and technology can affect non-material culture, our customs and belief, and the other way around. Genetics is used as an example, as it has changed the way we think about life, but also our beliefs have affected its state of development. देखो बोलिया सही है, विच विच रुके हो, ठीक है, मतलब लाइक तुहानू ये नहीं पता लगता पा कि मैं पॉज कितने लेना है। देखो कॉमे के उपर थोड़ा जहा पॉज लै सकते हो जो तुम सह चढ़ता है, ठीक है ना। जिदा मटीरियल डिवेलपमेंट्स प्रॉपर बोलो, तुम भाजड़ च ना पाओ कि मैं ज़्यादा तेज बोलना तो मेरे नंबर आएंगे। फॉर द परपस बोलिया, इतने परपस बोलिया, हाँ। फॉर द परपसिज ऑफ आर्गूमेंट, culture is divided into material and non-material, and the speaker's aim is to show how they both affect each other. इद्दा बोलो, तू ही तेज बोलने चक्कर में इतना अपने को भी खराब कर सकते हो। Okay. ठीक है ना? Next question करते हैं, उन्हें तैयार ना करियो। Just hold on. At the beginning of each. हाँ जी, इन्हें बोलो। हाँ जी। So देखा आपने, ज़्यादा तेज बोलने के चक्कर में स्टूडेंट क्या कर रहा है, अपनी ओरल फ्लुएंसी और प्रोनंसिएशन को ख़राब कर रहा है, और यही वजह है बच्चे स्कोर हासिल नहीं कर पा रहे हैं। अच्छा ध्यान रखिए, At the beginning of each year, funds are allocated to each state account in accordance with the university financial plan. Funds are allocated to each account by the object of expenditure. Account managers are responsible for ensuring that adequate funds are available in appropriate object before initiating transactions to use the funds. हाँ, far better. थोड़ा जहाँ बीच तड़े माइंड से सीखा कि मैं रुकन लगी हूँ, पर फिर भी उन्होंने तो इसमें बाल लिया, मतलब ठीक है, स्पीड थोड़ी जी घट भी जाती ना अपनी, डज मैटर, मतलब अपना स्पीड जो घट भी गई है कोई इशू नहीं है, क्लैरिटी, ठीक है ना। एक और क्वेश्चन करते हैं। ओके। देखो अब स्टूडेंट को पता लगने लग गया है कि उसको बोलना कैसे है और उसकी गलतियां क्या हैं, मिस्टेक्स क्या हैं, इसीलिए गाइज मैं अब ये क्वेश्चन बोल के दिखाऊंगा आपको, और थर्ड पार्टी वेबसाइट, ये मेरी वेबसाइट है nikhilpt.com, अभी तक अगर आपने यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नहीं करवाई है, फ्री ऑफ कॉस्ट रजिस्टर करिए अपने आप को, और जब भी आप रजिस्टर करोगे आपको एक स्कोर्ड फ्री मॉक टेस्ट मिलेगा, और अगर आपको वो अच्छा लगता है तो आप हमारे से और भी बाय कर सकते हो, और एग्ज़ाम से पहले मॉक टेस्ट देना बहुत ज़रूरी है। The Bermuda Triangle is the mythical section of Antarctic Ocean roughly bounded by Mimia and Bermuda, where dozens of ships and airplanes have disappeared. Unexplained circumstances surrounded some of these accidents, including one in which the pilots of USA and Navy bomber. देखो तुम रुक गए, बेच तुम रुक गए, मतलब तुम 35 सैकेंड्स दिते गए वास्ते, पहले उन्होंने समझो कि 35 सैकेंड के असी वो वर्ड्स फाइंड आउट करने हैं जेडे सानू नहीं आते, ठीक है, मतलब लाइक द बरमुडा ट्रायंगल इज ए मिथिकल, तुम उस स्पीड ना बोल के देखो कि मैं बोल पा रही हूँ जिस स्पीड ना मैं एक्चुअली दे विच बोलना है। The okay. Bermuda Triangle is a mythical section of the Atlantic Ocean roughly bounded by Miami. तुसी मी कुछ और बोलिया, bounded by Bermuda कह रहे थे तुसी, bounded by Bermuda and where dozens of ships and airplanes have disappeared. कट्टो कट हमारी साड़ी ओरल फ्लुएंसी तो ना जानती। हाँ जी। So राम ना बोलो, माइंड चे प्रेशर ना रखो। हाँ जी। ओके बस। So आप भी यही गलतियां कर रहे हो। पता लगा आपको? यही गलतियां करके आपके स्कोर नहीं आ रहे हैं, और आप थर्ड पार्टी की वेबसाइट के ऊपर प्रैक्टिस कर करके ना यही सोच रहे हो कि मेरा ये लेवल अच्छा बन चुका हुआ है। ये गलतियां कौन बताएगा? कंप्यूटर नहीं बताएगा आपको, एक टीचर बताएगा। इसीलिए 1-to-1 सेशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो गाइस कैसा लग रहा है आपको, बच्चे की गलतियाँ निकल रही क्या? नहीं, आपकी भी इसी तरह निकालेंगे।
when countries assess their annual carbon dioxide emissions, they count up their car, power stations, but bushfire are not included because there are deemed to be events beyond human control. In Australia, Victoria alone sees several hundred thousand hectare burns each year. In both 2004 and the present summer, the figure has been over 1 million hectare. देखो हुण इहदे विच की गलती कीती तुसी होर एक गलती करनी शुरू करते सिंगल सिंगल वर्ड बोलना शुरू कर दिता विक्टोरिया लॉन सी सैवरल हंड्रेड थाउजेंड हेक्टेयर बर्न ईच ईयर इन बोथ 2004 एंड द प्रेजेंट समर द फिगर हैज बीन ओवर 1 मिलियन हेक्टेयर यह भी गलत है ओके बोलिया सही है लेकिन कला कला वर्ड बोलना चाहता आप साड़ी ओरल फ्लुएंसी ते प्रोनाउंसिएशन खराब हो सकती है ठीक है वैन कंट्रीज असैस तुसी पहला वर्ड ही गलत बोलिया ही असैस नहीं बोलिया तू कुछ और बोलता वैन कंट्रीज असैस देयर मैं देखो आप ना कई बार थर्ड पार्टी वैबसाइट के उपर ना विश्वास कर लग जाते हैं जिदा तुम भी प्रैक्टिस करते होवोगे तो तुम्हें लगेगा कि आवला मैं किसी वैबसाइट के उपर प्रैक्टिस करा देखो वैन कंट्रीज असैस देयर एनुअल कार्बन डाइऑक्साइड एमिशंस दे काउंट अप देयर कार्स एंड पावर स्टेशन बट बुश फायर्स आर नॉट इंक्लूडिंग प्रिज्यूमेबली बिकॉज दे आर डीम्ड टू बी इवेंट्स बियॉन्ड ह्यूमन कंट्रोल इन ऑस्ट्रेलिया विक्टोरिया अलोन सी सेवरल हंड्रेड थाउजेंड हेक्टेयर्स बर्न ईच ईयर इन बोथ 2004 एंड द प्रेजेंट समर द फिगर हैज बीन ओवर 1 मिलियन हेक्टेयर्स देखो क्लैरिटी अगर मैं रियल एग्जाम बोलूँगा आई एम श्योर मेरे मोर दैन 80+ स्कोर आने गए मैं ये नहीं कहता 99 आ जाएंगे बट ठीक है सो ये सारिया गल्लां दा खास ध्यान तुसी रखना है हुण आपां देखदे हां कि थर्ड पार्टी वैबसाइट के उपर किन्ने स्कोर आए मेरे देखो इत्थे मेरे आए 67 ठीक है बट हुण मैं यही क्वेश्चन दोबारा बोलूंगा ना नंबर 67 नहीं आऊंगे ये गल्लां तुहानू टीचर ने दसनियां घर बैठे नहीं पता लगनियां देखो When countries assess their annual carbon dioxide emissions, they count up their cars and power stations, but bushfires are not included, presumably because they are deemed to be events beyond human control. In Australia, Victoria alone sees several hundred thousand hectares burn each year. In both 2004 and the present summer, the figure has been over 1 million hectares. Hum check karde hain, de kinne score aaye. Score upar niche hunde rehnde hain. So, matlab jehdiyan galtiyan tuhanu पता लगदियां पईआं उह वैबसाइट ने नहीं दसनियां हुण तुहाडी किन्नियां किन्नियां गलतियां विचों पहले क्वेश्चन च होर गलती कीती दूजे च होर कीती तीजा थोड़ा सही बोलिया हुण देखो मेरे इहदे च ओरल फ्लुएंसी 55 हो गई ते 70 इहदे च आ गए आए 67 ही है हां जी हां जी मतलब उपरला देखो कि मैं सही बोलदा वैन कंट्रीज असैस देयर एनुअल कार्बन डाइऑक्साइड देखो कार्बन डाइऑक्साइड बोलिया लेकिन इत्थे कार्बन टैक्स आ गया कार्बन डाइऑक्साइड उन्हें मेरी आवाज नहीं की बाकी सारा सही किया 10,000 सैवरल उन्हें लिखे 100,000 उन्हें करता इतने हैगा कि एक्चुअली वन नहीं कुछ है ही नहीं इतने कुछ हो रही है आ देखो 100,000 हाँ 100,000 उन्हें अपने आप कर लिया मतलब 100 तो 1,000 पिछले जीरो जो ऑस्ट्रेलिया में आप कहने उन्हें अपने आप पिछे कर लिया मतलब मेरी आवाज रिकॉर्ड हो रही है सही तरीके दे नाल जे तुहाडे वर्ड्स क्लीयर हो रहे हैं ना इहदा मतलब यह कि तुसीं सही तरीके दे नाल बोल पा रहे हो सो गाइज आपने देखा कैसा लगा सैशन अगर आप भी स्ट्रगल कर रहे हैं कॉन्टैक्ट करिए हमारे से कोचिंग लेने के लिए अपनी प्रॉब्लम को समझिए हर एक चीज़ के बारे में हम आपको बताएंगे और इन डिटेल में आपको पता होना चाहिए तभी आपके अच्छे स्कोर्स आएंगे अदरवाइज भटकते रहोगे नंबर नहीं आएंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा कि नंबर हमारे जा कहाँ पर रहे हैं ये तो एक छोटी सी झलक थी स्पीकिंग इसके अंदर हमारे रीडिंग के भी स्कोर्स होते हैं तो अगर आप रीड लाउड नहीं सही बोल पाओगे रीडिंग स्कोर्स नहीं आएंगे गाइस सो बेटर ऑप्शन की है अपनी प्रॉब्लम को समझो फिर एग्ज़ाम देने जाओ हमारे रिजल्ट चेक करिए कैसे आ रहे कम समय में जब आपको अपनी प्रॉब्लम के बारे में पता होगा मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक और कॉल अस नाउ फॉर कोचिंग ऑनलाइन बेस्ट ऑफ लक